हमें बिजनेस आइडिया है, मुझे नहीं, इससे ये यहाँ पे तोता पकड़ेंगे हाँ, और बेचेंगे उसको। क्योंकि लिटरली जैसे हमारे जगह पे कबूतर उड़ता है और काफ़ी सारे बर्ड्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे लिटरली कोई और बर्ड्स नहीं है, यहाँ पे सिर्फ तोता है, बस तोता ही बस तोता ही तोता यहाँ है। जो भी आएंगे उसके तोते उड़ जाएंगे। लिटरली मतलब मेरा दिल खुश हो गया। अभी तक मैंने तोता बस पिंजड़े में देखा था, कभी ऐसे खुले में नहीं देखा था। मैंने पहली बार, ये मेरा पहला एक्सपीरियंस है। ये चीज़ प्राइसलेस है भाई साहब, आओ यार आओ, बहुत सुंदर जगह है ना, आओ।